तो मतलब देखें कि तुम सब के किरदार बदलते जाएंगे, तुम सब के किरदार बदलते जाएंगे, पर हम इश्क के नाम से जाने जाएंगे। बहुत शुक्रिया। तुम सब के, और ये बतौर ख़ास शेर लगता है मेरे को कि ठीक शेर हो गया था ये, कि तुम सब के किरदार बदलते जाएंगे, पर हम इश्क के नाम से जाने जाएंगे, और उसका बदन है जैसे मखमल पर मखमल, जिधर भी रख दूं हाथ फिसलते जाएंगे। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। तुम सब के किरदार बदलते जाएंगे, पर हम इश्क के नाम से जाने जाएंगे, और उसका बदन है जैसे मखमल पर मखमल, जिधर भी रख दूं हाथ फिसलते जाएंगे। और मैंने तो ये सोच के जन्नत भी छोड़ी, जिधर भी रख दूं हाथ फिसलते जाएंगे, और मैंने तो ये सोच के जन्नत भी छोड़ी, कि गए तो सारे दोस्त इकट्ठे जाएंगे, कि गए तो सारे दोस्त। बहुत शुक्रिया। मैंने तो ये सोच के जन्नत भी छोड़ी, कि गए तो सारे दोस्त इकट्ठे जाएंगे। अब एक मतलब और देखें कि नसें फटकर निकलने से ज़रा सा कम बनाया है। नसें, अब कुछ लोगों ने शेर सुने हुए हैं, अच्छी बात समझूं मैं इसको, बुरी बात समझूं पता नहीं, खैर तो दोबारा सुन लो। कि नसें फटकर निकलने से ज़रा सा कम बनाया है, खुदा ने सोच कर कितना हमारा गम बनाया है। बहुत शुक्रिया। नसें फटकर निकलने से ज़रा सा कम बनाया है, खुदा ने सोच कर कितना हमारा गम बनाया है। और एक ये शेर है, ये इस गज़ल का मतलब कि दूसरे शेर लगता है ये है नहीं, हालांकि तो ये ख्याल बंध नहीं पाया इस मतले के साथ, पर फिर भी देखें इसको कि नसें फटकर निकलने से ज़रा सा कम बनाया है, खुदा ने सोच कर कितना हमारा गम बनाया है, और उसी ने खींच कर पिस्टल मेरा माथा उड़ाया था। खुदा ने सोच कर कितना हमारा गम बनाया है, और उसी ने खींच कर पिस्टल मेरा माथा उड़ाया था, उसी ने पीट कर छाती मेरा मातम बनाया है, मेरा मातम बनाया है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अब एक दो शेर और देखें कि ये सोच कर के आँख में पानी सा भर गया, ये सोच कर के आँख में पानी सा भर गया, कैसे जिया करते थे वो पानी के दिनों में। ये सोच कर के आँख में पानी सा भर गया, कैसे जिया करते थे वो पानी के दिनों में, और ये गम मेरा नहीं ये लकीरें उसी की हैं। कैसे जिया करते थे वो पानी के दिनों में, और ये गम मेरा नहीं ये लकीरें उसी की हैं। पकड़ा था जिसका हाथ जवानी के दिनों में, पकड़ा था जिसका हाथ जवानी के दिनों में। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। एक दो तीन शेर और देखे कि ये ज़रूरी है नहीं कितने जनों के बाद हूँ मैं। अब जो जिनका उर्दू से ज़्यादा ताल्लुक़ नहीं है उनके लिए एक लफ्ज़ होता है मुतमईन का, जिसके मायने होते हैं सेटिस्फाइड, संतुष्ट, हिंदी में कह सकते हैं। तो शेर देखें कि ये ज़रूरी है नहीं कितने जनों के बाद हूँ मैं, ये ज़रूरी है नहीं कितने जनों के बाद हूँ मैं, जान कर ये मुतमईन हूँ कि अभी भी याद हूँ मैं। बहुत शुक्रिया। ये ज़रूरी है नहीं कितने जनों के बाद हूँ मैं, जान कर ये मुतमईन हूँ कि अभी भी याद हूँ मैं, और बात समझो इश्क वालो मुझको घर से मत निकालो। ये ज़रूरी है नहीं कितने जनों के बाद हूँ मैं, जान कर ये मुतमईन हूँ कि अभी भी याद हूँ मैं, और बात समझो इश्क वालो मुझको घर से मत निकालो। नाम मेरा दोस्ती है, इश्क की बुनियाद हूँ मैं, इश्क की बुनियाद हूँ मैं। बहुत शुक्रिया। बात समझो इश्क वालो मुझको घर से मत निकालो, नाम मेरा दोस्ती है, इश्क की बुनियाद हूँ मैं। और एक शेर ये, अब मैं ना एक सिख फैमिली से आता हूँ, तो हमारे यहाँ ना लड़के होते हैं कि मतलब एक प्रीजम्पशंस होती है ना कि 6 फीट का होगा, लंबा तगड़ा होगा, और मेरे को देख के आपको पता है कि लगता नहीं है कि मैं सिख फैमिली से आता हूँ। तो मेरे पापा ना केसरी देख के आए एक बार, और मेरे से कहते हैं कि बेटा हम शेर हैं, हम शेर हैं, हम दिखते शेर हैं, 1.25 लाख से एक लड़ा। मैंने कहा पापा मेरे को देख के बात करो ना, ठीक है हम हैं। तो ये शेर अगर मैं सोचता हूँ कि मेरे वालिद मेरे पापा अगर शायर होते तो वो कैसा शेर लिखते। ये ज़रूरी है नहीं कितने जनों के बाद हूँ मैं, जान कर ये मुतमईन हूँ कि अभी भी याद हूँ मैं। बात समझो इश्क वालो मुझको घर से मत निकालो, नाम मेरा दोस्ती है, इश्क की बुनियाद हूँ मैं। और जीत तो बस है तखल्लुस, नाम है मंजीत सिंह,
जीत तो बस है तखल्लुस, नाम है मंजीत सिंह, नाम मेरा पढ़ के देखो, शेर की औलाद हूँ मैं, शेर की औलाद हूँ मैं। बहुत शुक्रिया। जीत तो बस है तखल्लुस, नाम है मंजीत सिंह, नाम मेरा पढ़ के देखो, शेर की औलाद हूँ मैं। जी पापा को लगता है। एक शेर और देखें कि 100 एकड़ के घर में भी बस कोना अच्छा लगता है। 100 एकड़ के घर में भी बस कोना अच्छा लगता है, शायर हूँ मैं दोस्त, मुझे बस रोना अच्छा लगता है। बहुत शुक्रिया। एक दो शेर और देखें कि सभी कहते हैं हमसे ये सुनो दहलीज पर बैठो। सभी कहते, कोई भी आने नहीं देता आगे। फ्रेंड जोन की लाइन होती है ना। सभी कहते हैं हमसे ये सुनो दहलीज पर बैठो, कोई भी दिल के कमरे में हमें शामिल नहीं करता। सभी कहते हैं हमसे ये सुनो दहलीज पर बैठो, कोई भी दिल के कमरे में हमें शामिल नहीं करता, और कहीं पर बैठ जाएं तो वहीं पर बैठ जाते हैं। दाग साहब का एक शेर है, इससे थोड़ा मिलता जुलता, मेरे को बाद में पता चला, पर अब मैंने सोचा कि लिख दिया है तो अब सुना तो देते ही हैं। सभी कहते हैं हमसे ये सुनो दहलीज पर बैठो, कोई भी दिल के कमरे में हमें शामिल नहीं करता, और कहीं पर बैठ जाएं तो वहीं पर बैठ जाते हैं, कहीं से लौट आने का हमारा दिल नहीं करता, हमारा दिल नहीं करता। बहुत शुक्रिया। और एक दो शेर और देखें, ये थोड़े रोमांटिक से शेर हो गए हैं आज हो जा रहे हैं आजकल। किसी के दूर जाने पर किसी को मतलब नहीं है रोमांटिक बिल्कुल भी, आगे शेर हो सकता है। किसी के दूर जाने पर किसी को भूल जाना है। सिंपल सी बात, किसी के दूर जाने पर किसी को भूल जाना है, मेरा दिल सीख पाए तो इसे इतना सिखाना है। बहुत शुक्रिया। किसी के दूर जाने पर किसी को भूल जाना है, मेरा दिल सीख पाए तो इसे इतना सिखाना है, कोई रास्ता अगर पूछे तो बस इतना बताना है। किसी के दूर जाने पर किसी को भूल जाना है, मेरा दिल सीख पाए तो इसे इतना सिखाना है, कोई रास्ता अगर पूछे तो बस इतना बताना है, तुम्हारी आंख सड़कें हैं, तुम्हारा दिल ठिकाना है। बहुत शुक्रिया। कोई रास्ता अगर पूछे तो बस इतना बताना है, तुम्हारी आंख सड़कें हैं, तुम्हारा दिल ठिकाना है। सबसे ज्यादा मुंह से निकला तेरा नाम, सबसे ज्यादा मुंह से निकला तेरा नाम, चुप बैठा तो हाथ पे लिखा तेरा नाम। सबसे ज्यादा मुंह से निकला तेरा नाम, चुप बैठा तो हाथ पे लिखा तेरा नाम। दो चेहरे हैं मेरे दिल के आगे पीछे, दो चेहरे हैं मेरे दिल के आगे पीछे, पिछला तेरा चेहरा अगला तेरा नाम, पिछला तेरा चेहरा अगला तेरा नाम। एक बेवफाई के नाम भी शेर, क्योंकि लिखना तो वहीं से शुरू होता है ना। इश्क किया तुझसे और इतना किया गया, इश्क किया तुझसे और इतना किया गया, इश्क किया तुझसे और इतना किया गया, तेरे हर धोखे पे भरोसा किया गया। एक छत हो सर के ऊपर, हर तरफ दीवार हो। अभी शेर देखना दोस्तों कहाँ पहुंच रहा है, हमें को बताना। एक छत हो सर के ऊपर, हर तरफ दीवार हो। एक छत हो सर के ऊपर, हर तरफ दीवार हो, प्यार करने के लिए काफी नहीं बस प्यार हो। बहुत शुक्रिया। एक छत हो सर के ऊपर, हर तरफ दीवार हो, प्यार करने के लिए काफी नहीं बस प्यार हो, देख कर कोई तमाशा शायरी करने लगे। प्यार करने के लिए काफ़ी नहीं बस प्यार हो, और देख कर कोई तमाशा शायरी करने लगे, यार तुम सब आदमी हो या कोई अखबार हो। फूल बरसे इश्क बरसे, फूल बरसे इत्र बरसे, इश्क के फल हो लगे, देख कर कोई तमाशा शायरी करने लगे, यार तुम सब आदमी हो या कोई अखबार हो। फूल बरसे इत्र बरसे, इश्क के फल हो लगे, सिर्फ ये काफ़ी नहीं कि पेड़ छायादार हो, सिर्फ ये काफ़ी नहीं कि पेड़ छायादार हो, रोक कर रखता हूँ मैं अपने धनुष के तीर को,
सिर्फ ये काफी नहीं कि पेड़ छायादार हो, रोक कर रखता हूं मैं अपने धनुष के तीर को, वार तब करता हूं जब दुश्मन मेरा तैयार हो। बहुत शुक्रिया। रोक कर रखता हूं मैं अपने धनुष के तीर को, वार तब करता हूं जब दुश्मन मेरा तैयार हो। सोचता था मैं यही मुझसे बुरा कोई नहीं, वार तब करता हूं जब दुश्मन मेरा तैयार हो। सोचता था मैं यही मुझसे बुरा कोई नहीं, आपने साबित किया कि आप दावेदार हो। बहुत शुक्रिया। सोचता था मैं यही मुझसे बुरा कोई नहीं, आपने साबित किया कि आप दावेदार हो। एक शेर है कि कितनी अच्छी ज़िंदगी कर ली, शायरों के नाम ये जो जो लिखने वाले हैं। कितनी अच्छी ज़िंदगी कर ली, कितनी अच्छी ज़िंदगी कर ली, थक गए तो शायरी कर ली। कितनी अच्छी ज़िंदगी कर ली, थक गए तो शायरी कर ली, और तुमसे दोस्ती के चक्कर में हर किसी से दोस्ती कर ली, हर किसी से दोस्ती कर ली। अब एक नज़्म है, हाल ही में लिखी थी वो, तो मैं वो सुनाता हूँ फिर अपनी जगह लेता हूँ। तो नज़्म का उन्वान है तुम्हारी पलकें। तुम्हारी आँख की पलकों पे आकर के मेरी आँखें मुझे जन्नत दिखाती हैं, मैं दुनिया भूल जाता हूँ। तुम्हारे नाम में वैसे तो केवल 6 ही अक्षर हैं, मगर मैं सोचने बैठूं तो दुनिया भूल जाता हूँ। तुम्हारी आँख पर बैठा वो काले रंग का चश्मा मुझे कितना जलाता है, मैं तुमसे कह नहीं सकता। तुम्हारे सामने आने से तो डरता हूँ मैं, लेकिन तुम्हें देखे बिना मैं एक दिन भी रह नहीं सकता। तुम्हें थोड़ी भी दिलचस्पी नहीं है शायरी में, सो मैं अगर कुछ लिख भी दूँ तुम पर, तुम्हें कैसे मैं समझाऊँ। बहुत से लफ्ज़ आते हैं मुझे हिंदी और उर्दू के, मगर तुमको हो आसानी सो मैं लिखता नहीं उनको। तुम्हारे हाथ पर एक दिन मैं अपना हाथ रख करके तुम्हें सब कुछ बता दूंगा। वही जो कुछ से बढ़कर के मेरा सब बन चुका है, अब तुम्हारा ख्वाब में आना, मुझे उस पार ले जाना। ये सब जो देखता हूँ मैं तुम्हारी आँख पर, एक दिन मैं अपनी आँख रख करके तुम्हें सब कुछ दिखा दूंगा। मुझे तुम्हें एक ख़त लिखना है जिसके आगे इस दुनिया की नज़में, गज़लें, गीत पुराने शाम की तरह ढल जाएंगे। जिस कागज़ पर ख़त लिखा हो वो दिखता हो आसमान सा, जिस ख़त के हर एक अक्षर में आधे पूरे चांद बने हो। गाल तुम्हारे बादल जैसे, आँख तुम्हारी उड़ती चिड़िया, पलके पानी की है लहरें, होठ तुम्हारे गीला साहिल। आँख तुम्हारी जैसे चिड़िया, पलके पानी की है लहरें, होठ तुम्हारे गीला साहिल। बाल तुम्हारे जैसे झरने, जब आएंगे छुपके छुपके मुझको ये सब पागल करने। मैं उस ख़त को चुपके पढ़कर तुम्हें बुलाकर सो जाऊंगा, फिर ख्वाबों की नकली दुनिया में जाकर मैं खो जाऊंगा, फिर ख्वाबों की नकली दुनिया में जाकर मैं खो जाऊंगा। बहुत शुक्रिया दोस्तों, बहुत शुक्रिया।